तो इस गाड़ी का एक मसला हो गया था, मैंने सोचा आपको बताना ज़रूरी है। ये जो गाड़ी खड़ी हुई है हमारी वर्कशॉप से तकरीबन 105 किलोमीटर दूरी पे खड़ी हुई है, और ये हमारे सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर हैं, तो हमारी वीडियो वगैरह देखते थे। इन्होंने हमें कॉल की है, तो इन्होंने कहा ये मसला हो गया है, इंजन में से अचानक सी आवाज़ आ गई है। तो अचानक से आवाज़ आ गई है, तो इसका मसला क्या हो सकता है। मैंने अंदाज़े से इनको बताया था ये कुछ मसला हो सकता है, तो आपको भी मैंने बताना है कि इसमें मसला क्या हो चुका है। पहले जब इन्होंने मेरे पास वीडियो भेजी है, एक तो आवाज़ आ रही थी, दूसरा जो है अपना सलेंसर की तरफ से ऑयल आ रहा था। तो मुझे अंदाज़ा हो गया कि इसका जो आवाज़ है वो पिस्टन की तरफ से, पिस्टन जो है इसका टूट चुका है या फिर लाइनर इसका टूट गया। पहले मैं आपको वीडियो दिखा देता हूँ जो इन्होंने मेरे पास भेजी थी व्हाट्सएप पे, जब इन्होंने स्टार्ट किया था। हमने स्टार्ट नहीं किया था, तो देखें ज़रा। तो जब आके मैंने इसको खोला है चैम्बर नीचे की तरफ से, इसका मैं आपको चल के दिखाता हूँ कचरा किस तरीके से निकला है। तो ये इसका कचरा निकला है, आप देख सकते हैं, और इसके जो लाइनर हैं ये टूटे पड़े हैं, ठीक है। और इसका ये वाला पिस्टन, तो आप देख सकते हैं इसकी हालत कैसे ख़राब हो गई है, देखें, ठीक है। तो पहले जो है इसका लाइनर टूटा है, तो उसके बाद जो है ये पिस्टन की कंडीशन हो गई है। तो हमें अंदाज़ा हो गया था कि इसका पिस्टन का मसला है। तो उसके बाद हमने आके देखा है कंडीशन इसकी कुछ ख़राब थी। हमने कहा है कि इसको जो है सेट करवाना पड़ेगा, या फिर इंजन उतार के खरादिया को बुला के, बोरिंग वाले को बुला के इसका सिलेंडर का काम करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ से इसकी सब्ज़ी लोड है, आलू हैं लोड। तो अगर ऐसे हम काम करते हैं तो इसके साथ टाइम जो है बहुत ज़्यादा लग जाना है। तो इन्होंने कहा है इस तरह से आप कुछ करें जो हमारी गाड़ी क्वेटा पहुंच सके और ज़्यादा टाइम ना लग सके। अगर हम खरादिया को बुलाते हैं या फिर इंजन को नीचे उतारते हैं तो काम बढ़ सकता है, और ऊपर जो सब्ज़ी है इसकी ख़राब हो सकती है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, हम ट्राई करते हैं अपनी तरफ से। तो हम आगे काम कर रहे हैं, तो पहले मैं आपको चल के दिखाता हूँ इसकी कंडीशन किस तरह से हो गई है। तो आपने भी मुझे ज़रूर बताना है कि जब इस तरह से कुछ मसला हो जाए क्या हमें इंजन उतारना चाहिए और इसका लाइनर जो है, जो अंदर से सिलेंडर है, उसे बनवाना चाहिए। ये आपने मुझे ज़रूर कमेंट्स करके बताना है, जितना आपको तजर्बा है आपने ज़रूर बताना है। तो चल के मैं आपको भी दिखा देता हूँ। तो ये इसकी हेड की कंडीशन, तो इसका देख सकते हैं ये 3 नंबर का मसला हो गया था, ओके। तो ये इसका इंजन HO7D आपको दिखा देता हूँ। खैर हमने कुछ सफाई की है अच्छे से, इसको रेगमाल वगैरह लगाया है। तो हमने इसके साथ सफाई की है रेगमाल से, हाथ से ही लगाया है, तो काफ़ी बेहतर साफ़ हो गया। तो यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें, ये देख सकते हैं आप इसकी कंडीशन किस तरीके से बन गई है। तो ये अभी हमने रेगमाल लगाया है, ये देखें, ये देख सकते हैं किस तरीके से इसकी कंडीशन बन गई है। तो ओके, तो अब जो है हमारा जो इरादा है फ़िलहाल के लिए, क्योंकि हमने गाड़ी को पहुंचाना है, तो गाड़ी को पहुंचाया जाएगा कुछ इस तरीके से। हम इसको ये मैजिक लगाएंगे, जहाँ पे ये ख़राब है अंदर की तरफ से हमने इसको हल्की हल्की सी, बिल्कुल हल्की सी मैजिक लगानी है, बहुत ज़्यादा नहीं लगानी, इसको तो बिल्कुल नहीं लगानी, ठीक है। खाली जो है सिलेंडर की तरफ लगा के हमने इसको फिटिंग कर देना है। तो इंशाल्लाह ये चल जाएगी, और ये क्वेटा में दोबारा से इसे खुलवा सकते हैं। तो इसको लगाते हैं मैजिक, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे हल्की सी लगानी है, बहुत ज़्यादा नहीं, इधर बिल्कुल नहीं लगानी। और ये देख सकते हैं ये बिल्कुल हाथ से जाना चाहिए, अगर ये टैट गया तो फिर हर सूरत में आपको काम करवाना पड़ेगा। ये देखें, ये बिल्कुल हाथ से जा रहा है, ये देखें, ये देखें, बिल्कुल। हमने अभी मैजिक नहीं लगाई है इसको, ओके। तो हमने लगा दिया मैजिक, तो बिठाते हैं, पकड़ो।
तो हमने स्लीव को लगा दिया है। जब भी आप मैजिक लगाएं, मैजिक वो लें जो 15 मिनट वाली हो, मतलब 15 मिनट में सूख जाए या आधे घंटे में सूख जाए, वो आपने मैजिक लगानी है। ताकि जब आप इसको बिठा रहे हैं, ऐसा ना हो कि आप इसको दरमियान तक बिठाएं तो मैजिक ही सूख जाए। ऐसा बिल्कुल नहीं करना। जब भी लगानी है, जो आधे घंटे वाली हो, घंटे वाली सूखने वाली हो, वही मैजिक लगानी है जो ज़्यादा से ज़्यादा देर के बाद सूख जाए। तो कभी भी आप ऐसा ना करें जो मैंने किया है। ये मजबूरी थी, तो इस वजह से मुझे करना पड़ गया, क्योंकि रास्ते पे गाड़ी खड़ी हुई है और ऊपर देख सकते हैं आलू लोड हैं, तो इस वजह से हमने इसको ऐसा किया है। तो करते हैं इसे मुकम्मल फिटिंग करेंगे, स्टार्ट आपको दिखाएंगे। तो वीडियो आपको अच्छी लगी है, इसमें कुछ भी आपको सीखने को मिले, वीडियो को आपने लाइक भी कर देना है, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना है ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। तो करते हैं इसे फिटिंग। तो माशाल्लाह एक्सीलेटर दो। माशाल्लाह क्लियर हो चुका है। वीडियो आपको अच्छी लगी हो, इसमें कुछ भी आपको सीखने को मिला हो, वीडियो को आपने लाइक ज़रूर कर देना ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके और भी आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहें। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि दूसरों को भी इसका फ़ायदा हो सके। तो चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे।